हेलो गाइस, दिस इज सैयद यावर हसन और आज हम बात करने वाले हैं नी पेन, हड्डियों के दर्द के बारे में। अगर आपको ये हो रहा है और अगर आप इस वीडियो पर आए हैं तो आज जानेंगे इस वीडियो के थ्रू कि क्यों होता है ये पेन और क्या कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको एक सलाह दूंगा, शॉर्टकट पे ना जाएं। किसी भी तरह के सप्लीमेंट्स या फिर ड्रग्स मेडिसिन से वो चीज़ दब सकती है, सप्रेस हो सकती है। लेकिन अगर आप कंप्लीटली हील करना चाहते हैं, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, तो जो प्रोसेस मैं आपको आज बताने वाला हूं, जो मैं अपने न जाने कितने क्लाइंट्स, मेडिकल क्लाइंट्स को बता चुका हूं, जिनको असर भी हुआ है, वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। इस प्रोसेस को आप कंप्लीट करें और देखेंगे 1-2 महीने में आपका जो पेन है वो 50-60% तक कम हो जाएगा और कुछ वक्त के बाद बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले नी पेन के बारे में। हड्डियों का जो दर्द है वो बहुत वजह से हो सकता है। आर्थराइटिस की प्रॉब्लम, वर्कआउट आप जब बहुत ज़्यादा इंटेंस करते हैं, वेट्स लेते हैं बोन्स पर, तो भी हो सकता है। इन्फ्लेमेशन है, स्वेलिंग है, लैक ऑफ कैल्शियम की कमी की वजह से बोन डेंसिटी कम होने लगती है, सो उसकी वजह से भी पेन हो सकता है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको एक प्रोसेस फॉलो करनी है। आप सबसे पहले सुबह उठेंगे अर्ली मॉर्निंग। उठने के बाद आप 10 से 15 मिनट सुबह की जो धूप होती है, सन बाथ जिसे बोलते हैं, वो आप लेंगे। जो मैं प्रोसेस आपको बता रहा हूँ वो बहुत नेचुरल है और रोज़ आपको करना है। सन बाथ लेने से क्या होगा, आपकी बॉडी में जो विटामिन डी है, देखिए आपकी बॉडी में विटामिन डी सन से नहीं मिलता, आपकी बॉडी में प्रेजेंट होता है। जब आप सन बाथ लेते हैं तो वो एक्टिव होता है। सो 15 मिनट आपको सन बाथ लेनी है। उसके बाद स्टेप नंबर 2, हम पिएंगे एलोवेरा जूस। अब ये न जाने कितनी स्टडीज़ में ये प्रूव हुआ है कि एलोवेरा आपके बोन, आपके नी पेन, इन्फ्लेमेशन, स्वेलिंग के लिए बहुत अच्छा। अब एलोवेरा जो आपके घरों में लगा हुआ है, उस जेल को आप अपने उस दर्द वाली जगह पे जहाँ हो रहा है उस पर मालिश भी करेंगे और साथ साथ सुबह अर्ली मॉर्निंग पानी में एलोवेरा का जूस बनाकर पिएंगे। ये आपको रोज़ करना है, ये आपकी सेकंड स्टेप है। और आप देखेंगे कि एलोवेरा लगाने के बाद इन्फ्लेमेशन, सूजन आपकी हड्डियों में बहुत कम होने लगी है। तीसरा स्टेप, आप योगा करिए। किसी भी तरह की एक्सरसाइज सुबह आपको करनी है। हम क्या करते हैं, हम बहुत ज़्यादा रेस्ट देते हैं अपनी बॉडी को, जिसकी वजह से हमारी जो बोन्स मूवमेंट जिस तरह से करना चाहिए उस तरह से कर ली, और वक्त के साथ साथ वहाँ पर वो रिस्ट्रिक्शन आने लगता है, वो रेंज ऑफ मोशन बोन्स की कम होने लगती है। सो सुबह रोज़ 20 मिनट आपको या तो साइकिलिंग करनी है, वॉक करनी है, सिटअप्स मारने हैं, ये योगा कर सकते हैं आप। इन एक्सरसाइज में से कुछ भी एक एक्सरसाइज आप रोज़ करेंगे। नंबर 4, चौथी स्टेप जो है, वहाँ आप यूकेलिप्टस ऑयल आपने सुना होगा, सदियों से लोग लगाते हुए आ रहे हैं, अब तो मार्केट में इजीली अवेलेबल है। एक्सरसाइज के बाद अपने जोड़ों में जहाँ दर्द है आपको, वहाँ पर यूकेलिप्टस ऑयल से आप मालिश करेंगे 15 मिनट। स्टेप 5, दिन के टाइम हर इंसान चाय पीने का शौकीन होता है। आप चाय पीते होंगे 4 से 5 बजे करीब। आज हम जिंजर और लेमन टी बनाएंगे। यस, आप सोच नहीं सकते कि जो अदरक है और लेमन है, ये इसके जो फ़ायदे हैं आपके हड्डियों के दर्द पर, ये न जाने कितनी मेडिसिन इनसे बनती है। तो हम इसको डायरेक्ट क्यों ना ले लें। पानी गर्म करें, उसमें अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर काट के बॉईल करें। बॉईल करने के बाद थोड़ा सा काली मिर्च में मिलाएं। इसके बाद आप जब वो गर्म हो जाए, उसको छानने के बाद उसमें आधा लेमन स्क्वीज़ कर दें। सो ये आपकी जिंजर लेमन टी तैयार, और इसको आप कम से कम 3 महीने रोज़ पिएं और देखें कि आपको क्या रिजल्ट्स मिले हैं। और सबसे लास्ट स्टेप हमारी, रात को सोने से पहले 1 गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर आप पिएंगे। देखिए, ये जो स्टेप्स मैंने आपको बताई हैं, ये आपकी लाइफ स्टाइल का हिस्सा होना चाहिए। अगर आपको दर्द नहीं भी है तो भी आप इस लाइफ स्टाइल को अगर फॉलो करते हैं तो इन फ्यूचर में भी आपको बोन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, थोड़ा बहुत भी अगर आपको फ़ायदा हो इस वीडियो से, तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। थैंक यू सो मच।